See the fixation of bearings below the girders of the metro rail. फिक्सेशन कर रहे हैं, बेरिंग को फिट कर रहे हैं लोग। इसके अंदर में क्या होता है कि उसको बहुत से जैकिंग करके उठाते हैं। आपने देखा होगा राइट साइड में कुछ देखो जैक करके उठा हुआ है। इफ यू सी द डिफरेंस, लेवल डिफरेंस, ये पोर्शन उठा है, वो नीचे है। तो बेरिंग फिट करके उसको जब इंस्टॉलेशन कंप्लीट होगा तो जैक को रिलीज कर देंगे और लोड उसके ऊपर आ जाएगा। अब ये बेरिंग रोलर सॉकेट है या नॉर्मल बेरिंग है, वो वहाँ जाने के बाद पता चलेगा। बट ये बेरिंग क्यों दी जाती है? गर्डर का जो इम्पैक्ट आता है लोड का, तो उसमें जंप होता है, उसको वाइब्रेशन होता है, वाइब्रेशन को कलेक्ट करके उसको डिस्पर्स करने का काम करती है बेरिंग। पूरा लोड अपने ऊपर ले करके उसको डिस्पर्स करती है। अब कभी देखे कोई चीज़ को दबाएं अगर, तो थोड़ा देर के लिए दब जाती है, लेकिन बाद में अपना शेप गेन कर लेती है। और इसका होना बहुत ज़रूरी है, अदरवाइज लोड के इम्पैक्ट से गर्डर को क्रैक बैठ सकता है या टूट सकता है। तो उसके इम्पैक्ट को रोकने के वास्ते बेरिंग बनाई जाती है, बेरिंग लगाई जाती है। और मूविंग लोड है इसके ऊपर में, फास्ट ट्रैक किस्म को गाड़ियाँ जाएंगी, तो हिसाब से इसके अंदर में काफ़ी प्रिकॉशन लेके काम किया जा रहा है और गुड क्वालिटी वर्क हो रहा है। जो आप देख सकते हो उसमें लोग बारीकी से एकदम एक एक चीज़ चेक कर रहे हैं। देखो